फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। हम लोग ने आदिक के लिए ये फरारी कार टॉय लिया है। ये हमने मॉल से लिया है, मिनी क्लब ब्रांड की है और ये टाइमली डिलीवर हो गई थी। बट हम लोग चले गए थे आउट ऑफ स्टेशन, तो हम लोग इसको अनबॉक्स नहीं कर पाए थे, निकाल नहीं पाए थे। तो आज हम लोग पास आए हैं, तो हम लोग इसको अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। वैसे तो उसके जो स्टोर मैनेजर हैं वो आने वाले थे इसको इंस्टॉल करने के लिए, बट आदिक से वेट ही नहीं हो रहा था। वो बोले इवनिंग तक आएंगे, आफ्टर उनकी जो शॉप है वो बंद हो जाएगी उसके बाद। तो हमने सोचा, वो उन्होंने बोला कि हम आप लोग करके देखिए, अगर नहीं हो पाता है तो फिर मैं आपको करूँगा। बट इसके सारे जो पार्ट्स थे वो इतने ईज़िली और इतने स्मूथली थे कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई इसको इंस्टॉल करने में, और बहुत अच्छे तरीके से ये हमने इंस्टॉल करके सब कुछ कर लिया और हमको उनको बुलाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी। अब देख सकते हैं कि आज भी कितना एक्साइटेड है और वो दोनों कार को देख के बहुत ही खुश हो गए हैं। और तो अब उसके पापा उसको इंस्टॉल कर खोल रहे हैं पहले उसको रैपर से, फिर उसके एक पार्ट्स को हम अटैच करेंगे। अब आप लोग देखेंगे कि लोग इतने एक्साइटेड हैं कि बिल्कुल हर सामान को ला के दे रहे हैं, यहाँ पे ये लगाओ, वहाँ पे वो लगाओ, पूरी बिल्कुल अच्छे तरीके से मदद कर रहे हैं और लड़की रहे हैं दोनों भाई। और तो हम लोग पहले स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे फंक्शन है। और वैसे मैं ये बता दूँ कि ये हमने रेड कलर की ली है और ये फरारी का मॉडल है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, बैटरी भी होगी ना? वही तो। डोंट टच आद्विक, पापा विल सेट। आद्विक वेट, अभी लगाने तो दो बेटा। ओम क्या कर रहे हो? ओम क्या कर रहे हो? क्या है आत्विक? व्हाट इज दिस? रिमोट है। ओके, देखो लगा रहा है। ओम को देखिए, ओम को। क्या है इसको ला के देखते हैं।
Papa, you divers? हाँ बेटा। We should divers. Papa. हाँ हाँ पापा ने मुझे अच्छा लगा। अरे वाव। अंकल ने कितने अच्छे रहा मेरे पास। देगा ना? Whom will sit? I help you. अच्छा, you will help me. Yeah. Okay. स्क्रूड्राइवर को निकालो। स्क्रूड्राइवर। कैसे निकलेगा? Wow, mirrors. अभी लाओ, तुम बैठ जाओ। बैठ जाओ। अच्छे से लगाओ। अच्छा, अच्छे से लगाएं। अच्छे से लगाओ। फिक्स हुआ? मैं कर दूँगा, वो देखते हैं अभी बच्चों को थोड़ा 5 मिनट। चालू करो। वो ये वाला बटन चालू करो। वो नहीं, बटन घुमाओ, बटन घुमाओ वाले। हाँ, घुमाओ। वाव, न्यू कार। हाँ, लो इसको ले लो। इसको ले लो। हाँ, ऊपर बैठाओ। आ जाओ। पापा को आगे उस तरफ जाओ, उनको यहाँ बैठने दो। नहीं मैं यहाँ। इसको सिम होने दो ना। आके बैठ दो। मम्मी से सिम नहीं करनी। सिम करने दो ना। नहीं, सिम मोस्ट चली जाओ। हम तो बोले मोस्ट चले जाओ। तो ये पूरी कार पूरा इंस्टॉल कर लिया हमने, सारा कुछ अटैच कर दिया और आदमी चला भी रहा है। इसके सारे फंक्शंस बहुत ही अच्छे हैं, लाइट दी हुई है, मिरर हैं, डोर ओपन होते हैं, की है, म्यूज़िक है, मतलब क्या ही बोलूँ, बहुत ही अच्छी कार है। इतने हमने ऑनलाइन भी मंगाई तो हमको इतनी नहीं मिल पाई थी, और लेकिन इसका पूरा ओरिजिनल लगता है ऐसे कि पूरे ओरिजिनल कार, और आदमी की एक बार में ही पूरा रिवर्स है, रिवर्स चलाने का है, आगे चलाने का, ये सब बहुत ही अच्छी कार है। तो मैं बोलूँगी कि आपको रिकमेंड करूँगी कि आप ये कार ले सकते हैं, बहुत ही अच्छी कार है और आप लोग तो फुली सेटिस्फाई हैं इससे, क्योंकि इसका म्यूज़िक सिस्टम और ऑन ऑफ और की से ऑन होता है, सब बहुत कुछ है। तो यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फोटो नहीं कैसे हो?